Good morning, everyone. I, Tina Solanki, with Swarnima Gupta, welcome you all to the third edition of Cineast International Film Festival of India, SIFFI 2021. This year, the theme of SIFFI 2021 is Cinematic Rejuvenation # Cinema 2021. SIFFI 2021 is the world's first seven-day hybrid film festival of India, which is organized by two educational institutes from two different countries. The DME Media School of Delhi Metropolitan Education, Delhi NCR India, in association with School of Communication and Creative Arts, Deakin University, Melbourne, Australia. SIFFI is being organized in a hybrid mode to serve as beneficial platform for beholding the new methods of viewing and studying the cinema during the challenging times of the pandemic. The first edition of SIFFI held in April 2019, and the second edition was organized in December 2020. It is our privilege to be associated with Deakin University during the previous edition of our film festival as well. Today is the second day of SIFFI 2021, and we have panel discussion about dearest legend of Indian cinema, Dilip Kumarji, and the session is titled as Dilip Kumar, a Legend and His Milestones. It is give me an immense pleasure to announce that for the session, we will go live on our official Facebook page of DME. For more information, follow us on our social media handles. Link are being given in the chat box. On the behalf of Team SIFFI, we pay our gratitude for our festival partners, Cover Drive Productions, Vigyan Prasar, CMS Vatavaran, Kids Cinema 2020, Culture Cinema, We Care, Delhi International Film Festival. Partners from Australia, Asian Media and Culture Studies Network, Australia, India Film Practitioners and Researchers Network, Global Media Education Council, Indian Documentary Producers Association, Indian Academy of Shorts, and New Delhi Film Foundation. Our media partners are APN News, The Policy Times, and the Hindi Gaurav, Australia ka pratham Hindi samachar patra. We are thankful for New Delhi Film Foundation to associate with us and to make necessary arrangement for the panel discussion. Before moving forward, I would like to call Professor Dr. Amrish Saxena, Festival Director and Dean DME Media School, to address the gathering. Thank you, Tina. So obviously, this is a great day that on this day, on the second day of SIFFI 2021, we are holding this session. Last year also, we held the festival on the same dates. And what is important to note, the way we conceive the whole thing and try to impart the things on the ground. For us, SIFFI is definitely for screening the films, but we try to put more emphasis on such kind of deliberations wherein we try to understand cinema in a better way. And all the participants, the teachers and the students and people who have joined from different locations, they become part of this whole, what we say, the film appreciation process, wherein we can understand the films in the right perspective, different phases of cinema, the way the cinema has grown in India or elsewhere, and the people who have made immense contribution to Indian film industry and Indian cinema. And when it comes to the people who have made significant contribution, I believe the name of Dilip Kumar is always on the top. He was a great actor, but beyond that, he was a personality who influenced the Indian cinema for decades. And his career was also spanning very long, I believe, because when I was a child, that time also I was watching his films, and till recently the films, his films were very much there in the talk. Maybe 60s, 70 years he was working in the Indian cinema, and when this whole session was planned, in the backdrop of the fact that he
left this world this year only in 2021. And since we are organizing this festival in 2021, so we thought that we must pay a tribute to the legendary actor by recalling his contribution, by remembering his contribution, and also telling the younger generation as to what kind of person, what kind of actor he was, and what all he did for the promotion, for the enrichment of cinema in India. And I can remember myself, the films which I have watched, the Dilip Kumar's films, right from Andaaz to Daag to Devdas to Azad, all these films I have watched. So I was not sure how many films I watched, but then when I recalled, then I discovered that right from this film, then Pagam I watched, Mughal-e-Azam, Ram Aur Shyam, Ganga Jamna, then lately this Saudagar and Karma and Shakti, of course. These are the latest films which he, so 25 years back, he was very much active on the silver screen. So we have a very distinguished panel with us to talk about this Dilip Kumar and his contribution. So I will not take much time on this, and I'm looking forward to listen to these stalwarts like Jawahari Mal Parekh ji, who is an institution in himself as far as film studies or anything related to film is concerned. Then Shobha Chatterjee is there. Amitabh Shrivastava is doing a great service to the understanding of cinema. So I'm looking forward to have a very enlightening session today. Over to you, Tina. Thank you so much, sir. Now, I request moderator of session, Ms. Manmeet Kaur, to take the session further. Thank you, Tina. We are honored that our respected panelist has joined us today and has graced this session of Cineast International Film Festival with their esteemed presence. We have Professor Jawaharimal Parekh ji, Dr. Shoma A. Chatterjee, Mrs. Udetara Nair, ma'am has not joined yet because of some technical glitch and issues, and Mr. Amitabh Shrivastava ji. So I would like to introduce a very brief note about our esteemed panelist of the session, and then we will take the session further. Professor Jawaharimal Parekh ji is a veteran film scholar, author, and media educator. He is known for his books on cinema like Lokpriya Cinema or Samajik Yatharth, Popular Cinema and Social Realism, Hindi Cinema Ka Samaj Shastra, Sociology of Hindi Cinema, Sajha Sanskriti, Sampradayak, Antakvat or Hindi Cinema, Composite, Culture, Communal Terrorism and Hindi Cinema, Hindi Cinema Mein Badalte Yatharth Ki Abhivyakti, Expression of Changing Reality of Hindi Cinema, Bhumandlikaran or Cinema Mein Samsamrik Yatharth, Globalization and Contemporary Realism in Cinema. And sir has joined us from Delhi. Dr. Shoma A. Chatterjee. Dr. Shoma is a senior film critic and scholar, and she specializes in Indian cinema that includes Hindi and Bengali cinema. She has won the National Award twice for the best writing on cinema and has authored 26 titles, out of which 14 are on Indian cinema. She has been in the jury of several film festivals in India as well as in abroad. And ma'am has joined us from Kolkata. We have with us Mr. Amitabh Shrivastava, a senior journalist with an experience of more than 3 decades in print, electronic, and digital media, formerly associated with news channels like Aaj Tak, India TV as executive editor, and he is a passionate cinephile and president of New Delhi Film Foundation. So without further ado, let's start the much awaited deliberation of this year's edition of SIFFI 2021. And it's all about Dilip Kumar ji and his milestones in the Indian cinema. So start karne se pehle, Parekh sir, main aapse shuruaat karna chahungi ki Dilip Kumar sir ki agar hum cinema mein artist se lekar star tak ki journey ko agar hum samajhna chahe, to aap is par hamein kis tarike se apne vichar batayenge. Sabhi ko namaskar. Ek abhineta ke taur par aur एक कलाकार के तौर पर दिलीप कुमार को समझने के लिए मुझे लगता है कि जो
रेफरेंस पॉइंट हो सकता है, जो हमारा संदर्भ बिंदु हो सकता है, वो है नेहरू युग। 1944 से दिलीप कुमार ने काम शुरू किया था, लेकिन एक अभिनेता के तौर पर उनकी वास्तविक जर्नी जो है देश की आज़ादी के बाद शुरू होती है, और वो पहली फिल्म जो इस दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है वो है शहीद, जो आज़ादी के आंदोलन से जुड़ी हुई है। और उसके बाद हमारे सामने जो दिलीप कुमार आते हैं वो दो तरह के दिलीप कुमार आते हैं, एक वो जिन्हें हम ट्रेजिडी किंग के रूप में, एक त्रासद नायक के रूप में देखते हैं, और एक दूसरा वह व्यक्ति जिसे हम संघर्षशील नायक के रूप में देखते हैं। दिलीप कुमार एक साथ इन दोनों तरह के नायकत्व को रिप्रेजेंट करते हैं, और ये दोनों तरह के नायकत्व दरअसल नेहरू एरा जो है, नेहरू युग जो है, उस नेहरू युग के अंतर विरोधों को दिखाता है। अगर आप ध्यान दें तो दिलीप कुमार ने जो संघर्षशील फिल्में की है, खासतौर पर दो फिल्मों की मैं चर्चा करना चाहूंगा, नया दौर और पैगाम, ये दोनों फिल्में उन लोगों के बारे में है जो मेहनतकश हैं, जो प्रोलिटेरियट हैं, जो सर्वहारा है, और जो आधुनिकता का विकास हो रहा है, जो नया बदलाव हो रहा है, उस नए बदलाव में एक तरह से कहना चाहिए कि उसके वो बेनिफिशरी नहीं है, वो उससे उनको लाभ नहीं हो रहा है, बल्कि एक तरह से कहना चाहिए कि वो उसके शिकार हैं। जैसे नया दौर में जो मैन वर्सेस मशीन का प्रश्न है कि बस आ गई है और बस के आने से जो तांगे चलाने वाले हैं उनके बेरोजगार होने का खतरा है, हम 70 साल में इस बात को जानते हैं कि ये जो आधुनिकीकरण की, उद्योगीकरण की पूरी प्रक्रिया है, इसने बहुतों को एक तरह से कहना चाहिए कि अपनी रोजी रोटी से वंचित कर दिया है, उनसे अलग कर दिया है। तो ये फिल्म है, लेकिन सवाल दूसरा है, दूसरा सवाल यह है नया दौर में ही जिसे जो रिप्रेजेंट करती है, वो दूसरा सवाल यह है कि अगर आधुनिकीकरण होना है, अगर देश को आगे विकास करना है, तो उसके लिए मशीनीकरण, उद्योगीकरण भी जरूरी है। वह मशीनीकरण और उद्योगीकरण क्या ऐसा संभव है जिसमें कि वे लोग जो मेहनतकश हैं उनको अपनी रोजी रोटी, अपने जीवन यापन के तौर तरीकों से वंचित ना होना पड़े? ये एक बड़ा प्रश्न है, और ये मैं समझता हूँ कि एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। आजादी के सिर्फ 10 साल बाद में 1957 में नया दौर फिल्म बनी थी। दूसरी फिल्म जो है पैगाम, जो कमोबेश उसी के आसपास बनी, वो है एक उद्योग जिसमें कि मजदूर एक यूनियन बनाते हैं और अपना हकों के लिए, अपने अधिकार के लिए लड़ाई लड़ते हैं। इस तरह से हम देखते हैं कि ये जो सर्वहारा वर्ग है वो संघर्षशील रूप में आता है। ऐसा नहीं है कि और फिल्में नहीं है, मुगले आजम का नायक भी एक संघर्षशील नायक है, त्रासद नायक नहीं है, लेकिन एक दूसरा नायक भी है जो त्रासद नायक है, उसे हम दाग में देख सकते हैं, उसमें जोगन में देख सकते हैं, उसे हम देवदास में देखते हैं, उसे हम दीदार में देखते हैं, बहुत सारी फिल्में हैं दिलीप कुमार की, और वो त्रासद नायक की है, और वो कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि एक ऐसा नायक है जो सर्वहारा को रिप्रेजेंट नहीं करता, किसी न किसी रूप में मध्य वर्ग को रिप्रेजेंट करता है। यह प्रश्न उठता है कि दिलीप कुमार में का ये जो दिलीप कुमार एक अभिनेता के तौर पर एक ऐसे नायक के रूप में क्यों चुने जाते हैं उन फिल्मकारों के माध्यम से जो उस युग के सर्वश्रेष्ठ फिल्मकार कहे जा सकते हैं, चाहे वो विमल राय हो, चाहे वो दूसरे अमीर चक्रवर्ती हो, या और भी बहुत सारे जो हैं, और उनमें से संयोग कुछ ऐसा है कि बंगाली जा रहा है, लेकिन ऐसा क्यों है? तो दूसरा सवाल यह है कि ये जो त्रासद नायक है, यानी कि वह मध्यवर्गीय व्यक्ति, उसके मन में क्या है, वो किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है? मुझे लगता है कि वो दो चीजों को रिप्रेजेंट करता है।
वो दो चीजों को रिप्रेजेंट इस रूप में करता है कि जो बदलाव हो रहे हैं आजादी के बाद में, उस बदलाव को लेकर उसके मन में कुछ शंकाएं हैं, कुछ आशंकाएं हैं। उम्मीद है तो उम्मीद के साथ आशंकाएं भी है। यहाँ प्रतीकात्मक रूप में आप देखेंगे कि इन फिल्मों में नायक और नायिकाओं का मिलन आमतौर पर नहीं होता, अपवाद रूप में ही हम उसे देखते हैं, चाहे दीदार हो, चाहे जोगन हो, चाहे देवदास हो। ये जो उनका नहीं मिलना जो है, ये नहीं मिलना एक तरह से उस मध्य वर्ग के अंदर एक इस आशंका को है कि क्या हम अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे, क्या है उस चीज को। और ये सिर्फ दिलीप कुमार के साथ नहीं है या दिलीप कुमार की फिल्मों के साथ नहीं है, बल्कि आप अगर उसी दौर की और बहुत सारी फिल्में देखें तो उम्मीद और आशंका ये दोनों चीजें साथ साथ चलती है। और नेहरू युग को सबसे बेहतर ढंग से ये दोनों चीजें रिप्रेजेंट करती है। केवल उम्मीद अविश्वसनीय लगती है, लेकिन उम्मीद और आशंका के साथ आप दो बीघा जमीन को देख सकते हैं, आप उसके बाद में गुरुदत्त की फिल्मों को देख सकते हैं, प्यासा हो, चाहे साहबीबी और गुलाम हो, कागज के फूल हो, इन सब फिल्मों में जो उस दौर की सबसे बेहतरीन रिप्रेजेंटेशन कहा जा सकता है, उनको आशंका, उम्मीद और संघर्ष, ये तीनों चीजें जो है इस दौर की कहना चाहिए कि एक तरह से रिप्रेजेंट करने वाली भावनाएं हैं। और दिलीप कुमार उसी रूप में, मुझे हमेशा जब दिलीप कुमार को देखता हूं तो उसी रूप में सामने आते हैं। अगर समय हो तो एक दो बात और जोड़ना चाहूंगा। दिलीप कुमार 60 के बाद में, 60 या और भी उसके बाद में, दिलीप कुमार के अभिनय में परिवर्तन आता है, लेकिन 60 से पहले की जो फिल्में हैं उन फिल्मों में आम तौर पर जो उनका अभिनय का ढंग है, जो उनके बोलने का ढंग है, वो बहुत ही सॉफ्ट है। वो चेहरा एक इतना अधिक पारदर्शी है, और वो जब खास तौर पर नायिकाओं से बात करते हैं, स्त्रियों से बात करते हैं, तो उनकी आवाज जो है वो बहुत ही सॉफ्ट होती है। जिनसे संघर्ष होता है उस समय जरूर वो थोड़ा सा, वो भी बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा सा लाउड होता है। अब मुगले आजम में देख सकते हैं, मधुबाला के साथ में जब उनकी बातचीत होती है, और जब पृथ्वीराज कपूर यानी अकबर के साथ बातचीत होती है, उसकी टोन, उसके अभिनय का तरीका, वो सब बदल जाता। और ये दूसरी फिल्मों में भी है। देवदास में आप देखेंगे कि चाहे वो पारो के साथ, सिवाय उस समय जब पारो को वैंत मारता है, पारो के साथ या चंद्रमुखी के साथ, वो इतनी विनम्रता से बात करता है, इतनी सॉफ्टनेस से, और वो सॉफ्टनेस इतनी रियल लगती है कि एक तरह से ये भी ये बताता है कि वास्तव में नेहरू युग जो है वो स्त्रियों के प्रति भी, या कम से कम नेहरू युग का जो सर्वोत्तम है वो स्त्रियों के प्रति भी किस तरह की भावना को, किस तरह की चीजों को रखता है। और आप देखेंगे कि ट्रेजेडी इनके दिलीप कुमार की फिल्मों में केवल ट्रेजेडी नायकों के साथ नहीं होती है, नायिकाओं के साथ भी होती है। हर फिल्म में देखें, देवदास के अंदर सिर्फ अंत जो है त्रासद अंत दिलीप कुमार का, देवदास का नहीं होता, एक माने में वो चंद्रमुखी का भी होता है और पारो का भी होता है। वो भी अपने समय मतलब कहना चाहिए कि उस त्रासदी के दो ऐसे आयाम हैं जो बताते हैं कि क्या क्या है वो त्रासदी। और वो त्रासदी तब तक पूरी नहीं होती देवदास की जब तक कि हम पारो और चंद्रमुखी की त्रासदी को नहीं समझते। इसी तरह से जोगन में देखिए, जोगन की मूल त्रासदी जो है वो उस साध्वी की है, नाम मुझे सुरभि शायद उसका नाम होता है, सुरभि की है, जो अपनी भावनाओं को कुचल रही है, दबा रही है, उसके मन में है प्रेम जागृत होता है, लेकिन वो उस प्रेम को वो स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। और अंत में वो अंततः अपने आप को खत्म कर लेती है।
और उस पूरे का वो एक तरह से कहना चाहिए कि मूक दर्शक बना रहता है, मूक दर्शक बना रहता है। ये जो चीज है इसी तरह से दीदार में उसका वापस अपनी आंखें फोड़ लेना, ये सब चीजें बताती है कि वास्तव में जिस तरह के संघर्ष की जरूरत थी मध्य वर्ग को, जो पैगाम में, जो नया दौर में संघर्ष हो रहा था, उस संघर्ष के साथ मध्य वर्ग को अपने को जोड़ना चाहिए था, वह जोड़कर शायद उस त्रासदी से निकल पाता। वो दिलीप कुमार, ये त्रासद नायक दिलीप कुमार नहीं कर पाता। ये विभाजित व्यक्तित्व है एक साथ, और दिलीप कुमार हमारे उस समय के इस विभाजित व्यक्तित्व को बहुत ही खूबसूरती से, बहुत ही प्रभावशाली ढंग से रिप्रेजेंट करते हैं। मैं समझता हूँ कि दिलीप कुमार के नायकत्व की विशेषता है, दिलीप कुमार को हम फिल्मों के अभिनय और फिल्मों के उस संदर्भ से अच्छी तरह नहीं समझ सकते जब तक कि उस समय को हम सामने नहीं रखते जिस समय दिलीप कुमार का नायकत्व हमारे सामने आता है। वो दिलीप कुमार का नायकत्व डराता नहीं है, वो आप पर इम्पोज नहीं होता, वो अपनी विराटता और अपने भव्यता के साथ नहीं आता, वो मनुष्य बनकर आता है। वो संघर्षशील होकर भी मनुष्य है, वो त्रासद होकर भी मनुष्य है, और इसीलिए वो महान है, और इसलिए वो नेहरू युग को हमारे सामने आता है। हम अगर नेहरू को देखते हैं और नेहरू के बाद के हमारे नेताओं को देखते हैं तो इस अंतर को हम आसानी से समझ सकते हैं कि क्यों नेहरू जुड़ पाते हैं, क्यों नेहरू जो है हमारे दिलों में राज करते हैं। इसलिए करते हैं कि नेहरू में वह नायकत्व नहीं है जो विराट और भव्य होकर हमें डराता हो, वह नायकत्व है जिसके साथ हम अपना दिल जोड़ सकते हो, यही बड़ी बात है, और इसी रूप में मैं उपमा को देखता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया सर। इसी क्वेश्चन के साथ, इसी प्रश्न के साथ हम शोमा मैम के पास आते हैं। मैम, आप क्या कहना चाहेंगे कि दिलीप कुमार जी की जर्नी को लेकर, उनके जो बादशाह और शहंशाह जैसे टाइटल्स जो आज हम पॉपुलर सिनेमा में देखते हैं, वो इन टाइटल से बहुत ही बियॉन्ड है, हटकर है, तो हम आपसे जरूर सुनना चाहेंगे मैम, प्लीज। I will use both Hindi and English as yes necessary. Ma'am, yes, perfect. Okay. Yeah. I have written about so many, I think a dozen tributes to Dilip Kumar, not only now but before, for every birthday that he had, 11th December. उसके पहले मुझे सब एडिटर्स बोलते थे चले दिलीप कुमार के बारे में कुछ दीजिए, तो मैं तो जब छोटी, मैं भी बचपन से देख रही हूँ उनका फिल्में, जब फिल्म देखना मना था उसके बाद में थोड़ा देखा, और समझिए नया दौर से मेरा दौर भी शुरू हुआ दिलीप कुमार के साथ थिएटर में। उसके पहले घर में जाने नहीं देते थे, इसलिए आन वान मैंने बाद में देखी। हाँ, जो उसके पहले वाले फिल्म थे वो मैंने बाद में देखी, बड़े होने के बाद। बट व्हेन आई सॉ नया दौर, आई वाज आई थिंक इन द 9th स्टैंडर्ड एंड आई फेल इन लव विद हिम इमीडिएटली, एंड इट टुक अवे माय आइडिया ऑफ दिलीप कुमार बीइंग द ट्रेजेडी किंग, बिकॉज इन दैट फिल्म ही इज नॉट अ ट्रेजेडी किंग एट ऑल। आई हैव नॉट लिस्टेड द 7 फिल्म्स हियर, क्योंकि उसमें वो ट्रेजेडी किंग नहीं थे, वो रोमांटिक हीरो भी थे, और जैसे हमारे बुजुर्ग ने कहा अभी वो एक रिप्रेजेंट करते थे पॉलिटिकल आइडियोलॉजी एंड कंटेम्पररी पॉलिटिकल रियलिज्म, ही रिप्रेजेंटेड दैट आल्सो, ही वाज अ मेटाफोर, ही वाज अ सोशियो पॉलिटिकल मेटाफोर ऑफ हिज टाइम। हाँ, दैट इज मच बियॉन्ड व्हाट आई एम थिंकिंग, माय थिंकिंग इज मच मोर लिमिटेड बिकॉज आई एम कंसंट्रेटेड ऑन हिज फिल्म पर्सनैलिटी। नाउ द अदर डे आई रेड समवेयर दैट Amitabh Bachchan has said very rightly, I think, that Indian cinema can be divided into two parts, before Dilip Kumar and after Dilip Kumar. I think there cannot be a better tribute, because Amitabh Bachchan is also there for 53 years, and he was there for more than 40 years and consistently. Aur main ye bhi batana chahungi ki wo film mein ek film साल में एक फिल्म से ज्यादा साइन नहीं करते थे। नाउ दिस इज एन एग्जांपल ऑफ कितने काम करते थे वो एक ही चित्र के ऊपर, कितने काम करते थे। मैं सामने उनसे मिली हूँ लेकिन मुझसे इंट्रोडक्शन नहीं थी, वह बहुत छोटी थी। द रीजन इज दैट बिमल रॉय फैमिली वॉज माई फादर एंड मदर्स फ्रेंड, हस्बैंड एंड वाइफ बोथ, सो दे इन्वाइटेड अस टू वॉच द शूटिंग ऑफ देवदास, when Devdas is a small boy and Parvati is a small girl, and that Aan Milo, Aan Milo, some song is going on. And Dilip Kumar wahan aaye,
और बोले मेरे डायलॉग्स रेडी है, तो किसी ने कहा नहीं साहब, नहीं सर डायलॉग्स रेडी नहीं है, किसमें आपको किसमें चाहिए, हिंदी में चाहिए या उर्दू में चाहिए? तो उन्होंने कहा उर्दू उर्दू, एंड ही वेंट अवे एंड आई वाज जस्ट लुकिंग एट हिम चार्म्ड, यू नो आई कुडंट स्पीक अ दिलीप कौर इन पर्सन. ही यूज्ड टू वेयर व्हाइट शर्ट, फुल शर्ट एंड व्हाइट ट्राउजर्स बिकॉज ही वाज अ वेरी हेयरी पर्सन. आई हैव बीन टोल्ड दैट ही वाज वेरी शाई टू शो हिज आर्म्स एंड यू विल नेवर सी हिम इन बेयर बॉडी. आई डोंट रिमेम्बर, आपको अगर याद हो तो आप बता दीजिए. कभी हमको बेयर बॉडी हम जब आजकल हम देखते हैं 5 abs and 8 abs, जिसकी जरूरत नहीं हुई उस वक्त के किसी हीरो को ही जरूरत नहीं हुई, लेकिन उनको तो कभी भी किसी 7 abs और 8 abs की जरूरत नहीं है. वो अपने आप में संपूर्ण थे. ही वाज कंप्लीट अनटू हिमसेल्फ एज अ मैन, एज एन एक्टर हु डिड नॉट साइन मोर देन वन फिल्म एंड ही वाज द हाईएस्ट पेड एक्टर व्हेन ही हु ड्रू 1 lakh rupees पर फिल्म दैट टाइम. यू कैन इमेजिन एट दैट टाइम व्हाट वाज द वैल्यू. आज के जमाने में वो देखेंगे तो कितना वैल्यू होगा. तो वो तो चाहिए तो वो और भी साइन कर सकते थे, नहीं क्या? लेकिन उन्होंने साइन नहीं किया क्योंकि वो एक फिल्म पे काम करना चाहते थे हमेशा. नाउ आई हैव सिलेक्टेड, मैंने देखा है क्या दिलीप कुमार को ऑटोबायोग्राफी तो ठीक है, मैंने थोड़ा सा पढ़ा है उदया जी के लिखना, और उदया जी को मैं बहुत सालों से जानती हूँ क्योंकि वो स्क्रीन में एडिटर थी और मैंने स्क्रीन में जब तक बंद नहीं हुआ तब तक मैं लिखती रही लिखती रही लिखती रही. तो इसीलिए मैं उन्हें खूब खूब अच्छी तरह से जानती हूँ. और उन्होंने मुझे एक बार कहा क्या आप दिलीप कुमार का कुछ स्पेशल इश्यू बनाएंगे, आप कलकत्ता से कुछ कर सकती हो क्या? लेकिन मुझसे नहीं हुआ क्योंकि यहाँ तो उत्तम कुमार का राज चल रहा था. तो दिलीप कुमार बहुत फेमस थे लेकिन उत्तम कुमार के पास कुछ भी नहीं, बिकॉज यू नो बंगालीज कैन बी वेरी पैरोकियल व्हेन इट कम्स टू बंगाली सिनेमा. दे आर जस्ट नॉट कमिंग आउट ऑफ सुचित्रा एंड ऋतिक घटक एंड मृणाल सेन एंड तपन सिन्हा एंड ऑल दैट. वो बाहर निकलना चाहते ही नहीं है. थैंकफुली अभी के जो हिंदी फिल्में हैं वो मैं कहती हूँ थोड़ा सा हटके हटके भी है, कमर्शियल में भी हमें कुछ तो मैसेज मिल जाता है. लेकिन दिलीप कुमार का बात ये है, फिर तब तो मैंने एक बार देखा और एक बार फ्रीप्रेस जर्नल में मैं लिखा करती थी, कवर स्टोरीज करती थी, तब भी मैं यंग थी. तो तभी क्या हुआ, एक बार मुझे एडिटर ने कहा क्या आप अगर 3 हीरो के बारे में आप अमिताभ बच्चन के बारे में लिखना चाहते हो तो द एवोल्यूशन ऑफ द हिंदी हीरो उसके ऊपर लिख सकते हो क्या, लेकिन उन लोगों से बात करनी पड़ेगी. तो मैंने कहा अरे बात कहाँ से करे. तो उन्होंने नाम मुझे दे दिया प्रदीप कुमार, बिकॉज ही वॉज अ हिस्टोरिकल हीरो, सब जानते हैं ही वॉज वेरी फेमस एज अ हिस्टोरिकल हीरो. बट आई डोंट कंसिडर हिम टू बी अ वेरी गुड एक्टर. ही वेंट बाय हिज लुक्स बिकॉज दे सूटेड अकबर और दे सूटेड सलीम एंड सूटेड एवरीबॉडी. तो उनको लिया जा सकता था. इन बंगाल ही वाज अ फेलियर. आई डोंट नो व्हाई ही वाज अ फेलियर बिकॉज ही वाज द हैंडसमेस्ट अमंग देम ऑल. आई हैव मेट हिम इन पर्सन आल्सो. वेरी वेरी अर्थी मैन, वेरी रूटेड टू द सॉइल. अभी के जमाने के जैसे ना आपको उनके इंटरव्यू चाहिए तो 10 जन के बीच से जाना पड़ता है, उसे इंटरव्यू ना लेना ही बेहतर है. हाँ कुछ तो पैसा भी लेते हैं अंडर द टेबल, ऐसे मैंने सुना है. मेरे पास तो पैसा है नहीं लेकिन मैं पैसा दे सकती हूँ, दूंगी भी नहीं बिकॉज आई बिलोंग टू वेरी डिफरेंट ईरा. हाँ तो क्या हुआ, तो मैंने कहा कि देखिए मैं जाके तो कर नहीं सकूंगी, मैं मुलुंड में रहती हूँ, बम्बई में तभी रह करती थी, मुलुंड तो बहुत दूर है, उन लोग सब वहाँ जुहू पार्ला स्कीम वहाँ वहाँ रहते हैं. तो आप, उन्होंने कहा अमिताभ बच्चन का तब बहुत बड़ा दिन चल रहा था एंड दे सेड यू पिच इट टू अमिताभ बच्चन एंड टॉक टू दी अदर्स. मैंने दिलीप कुमार को पहला पहला प्रदीप कुमार को किया, उन्होंने मुझे फोन पे ही कर दिया, सब कुछ फोन पे हो गया. आप सोचिए क्या दिन का तब कितना अलग था. द डेज वर वेरी डिफरेंट. दे इजीली वुड कम ऑन द फोन. इट वाज नॉट अ सर्वेंट हु वाज कमिंग. यू गो टू द 10 agents एंड स्टैंड आउटसाइड द डोर फॉर 10 hours, व्हिच हैपेंड टू मी व्हेन आई वाज इंटरव्यूइंग मिठुन इन ताज बंगाल होटल. देयर वाज अ बिग क्यू. तो मैंने कहा मुझे नहीं करनी है, मैंने क्यू में मुझे खड़ा रह के, बिकॉज दे नीड आवर वर्क एज मच एज वी नीड देम. हाँ ये मेरा प्रिंसिपल है तो मैं खड़ी रहूंगी. तो मुझे वो लाइन से तोड़ तुड़वा के सामने ला दिए. मैंने कहा नहीं नहीं लाइन तुड़वाना नहीं चाहती हूँ, मैं ये लाइन के विरुद्ध हूँ. बिकॉज ही वॉन्ट्स पब्लिसिटी सो ही इज गिविंग एन एज एन इंटरव्यू, सो वी आर गोइंग टू डू हिम द सेम सर्विस दैट ही इज डूइंग टू अस. लेकिन तभी दिलीप कुमार आए और कहा क्या आपको लिखना है, आप अशोक कुमार जी से बात करिए, आप प्रदीप कुमार जी से. तो मैंने कहा प्रदीप कुमार जी से तो बात हो गई लेकिन अशोक कुमार से नहीं बात. में मैं अच्छी वाली इंटरव्यू ली बाद में जब वो फिल्म में नहीं करते थे, बहुत अच्छी तरह से इंटरव्यू ली. तो उन्होंने कहा कि देखिए आप मुझे क्यों चुने. तो मैंने कहा आपको ये तो मैं बता नहीं सकती हूँ, मैं बहुत छोटी हूँ, आपको क्यों चुना ये तो मुझे बता नहीं सकती. आप सब्जेक्ट में पढ़ते हैं द एवोल्यूशन ऑफ द हिंदी हीरो इन कमर्शियल सिनेमा. तो उन्होंने इतना अच्छा मुझे एक्सप्लेनेशन दिया, वो मेरे आर्टिकल में मुझे अभी याद नहीं है. उन्होंने कहा कि ईच जनरेशन प्रोड्यूसेस
his own hero. And in cinema, we don't have only one. We have so many heroes. So you can, why are you interviewing us? I am not the only one. Ashok Kumar ji was with me. Raj Kapoor was with me. What is his name? Devanand was with me. They are my contemporaries. And we had no competitive spirit. Because each one had a different image. Dilip Kumar was a romantic tragedian who used to talk very softly. His dialogue delivery specialized, as Jawaharlal ji, Mal ji said. Unka dialogue delivery, unka ek khamiyat thi. It was something very important for everybody. And मैंने कहा देखिए आप मुझे 10 आपका कोट्स दीजिए बस हो जाएगा. तभी तो कंप्यूटर भी नहीं था, कुछ इलेक्ट्रॉनिक टाइपर भी नहीं था, मेरे पास मैनुअल टाइपरेटर था और फोन भी दूसरे के घर में जाकर कर रही थी. मेरे पास फोन आया 1991 में, ये उससे पहला था. तो उन्होंने इतना अच्छा मुझे विश्लेषण दिया कि मुझे लगा कि ये सिर्फ एक्टर तो नहीं है, ये इंसान भी बहुत अच्छे हैं. उसके बाद में मैं जितेंद्र को करी. और जितेंद्र ने बहुत बढ़िया लिस्ट दिया. उन्होंने कहा, मैंने उनको पूछा दैट आप मुझे आपकी तरफ से बोलिए, हु आर द फर्स्ट 10, हाउ विल यू लिस्ट द फर्स्ट 10 हीरोज इन योर टाइम. ही सेड फर्स्ट 10 हीरोज तो है नहीं, फर्स्ट 10 तक अमिताभ जी है, उसके बाद में मैं आती हूँ. तो आप मुझे पूछिए नहीं. और दिलीप कुमार से मेरी और एक पर्सनल मुलाकात, मुलाकात नहीं बोलूंगी, आई सॉ हिम व्हेन ही वाज द शेरिफ ऑफ बॉम्बे, ऑल राइट, and he was the chief guest in a musical function. So he was asked to give the chief guest speech, and he spoke so beautifully. He said that if you are a sheriff, it's not enough to have that flag in front of your car on the dashboard, but it is also important to understand what your role is. They made me a sheriff because I'm Dilip Kumar, not because I'm doing something else or something very great. So it is my duty, because they have chosen me as a sheriff, to do something. And he really did something. This is not the occasion to talk about something. Now, I think that somebody here, I'm too old for that, somebody here needs to write on 25 best films of Dilip Kumar. All right? Now, 25 best films, very, very, very difficult to choose, really, because he compasses about 40 years of work, first as a hero, then as a character actor. So I have sequence. Can I have that, Manmeet ji? Can we have the selection of films only? Yes, ma'am. Yes. Yeah, yeah. Yeah. Shaheed is my first choice, as Jawahar ji already has said. Now, this was the first, this was his fourth film. But it was the biggest hit, the audience rone paro padi. Vatan ki, what is the name, the full line of the Vatan ki raah mein vatan ke naujawan shaheed. Ha, ha, ha. So I have unfortunately I have not watched the film, but I have been told and I have read everywhere that wo gaana sunte hi sab rone pade, sabke sab rone lage, and he was from that film made him the tragedy king of Hindi cinema for many years. Now bahut sare tragedy ke wale film karne ke baad unko depression aa gayi, because he used to internalize the character that he was playing. So that had an impact on his mental capacity and he went into depression. So unko psychiatrist ne kaha ki aapko to isse bahar nikalna hi padega, aur koi chara nahi. Aap Kamini Kaushal ji ko dekhenge to pehchanenge hi nahi, aur ye Dilip Kumar ki heroine thi Shaheed mein. Shaheed was a very patriotic film, where of course the name itself, when Shaheed naam se bahut sare film hue aapko dhoondna padega. This was in 1948, it was the fourth film. And it was one of the biggest hits, and it established Dilip Kumar forever. And the thing about Dilip Kumar is, फिर वो psychiatrist ने कहा, देखिए आप उससे निकलिए, आप box में आट गए हैं, आपको निकलना पड़ेगा. Then he started taking slightly romantic roles, जैसे उड़न खटोला भी tragedy ही था, लेकिन उसमें कुछ बहुत था. An was a very nice film so far as Dilip Kumar is concerned, but it was a heroine-oriented film, and yet he made his place there. It was Nadira's, I think, only film as the heroine. Yes. Nadira was known as a vamp. If I remember right, if my history serves me right, it was the first, it was the only heroine-oriented film where Nadira is the heroine, because it was an adaptation of Shakespeare's Taming of the Shrew. Okay. And Dilip Kumar was the one who tamed the shrew. He was a very ordinary man and she was a queen. And she was very angry, very arrogant, very rude, very cruel. And Dilip, when she fell in love, she changed into a very soft and subtle woman, like the cliche Hindi cinema heroine.
And Dilip Kaur, I gave a talk on Aan only at Nandan in the Calcutta Cultural Complex. They asked me to talk on Aan. So I had to see the film all over again two to three times. My main education in cinema is watching. Watching a film, I think a dozen times. When I'm writing now also on Shaheed, I will watch it at least 2-3 times and then I will write, because I write my own interpretation. Theory is not very important for me, but what Jawaharji said is very, very important, the ideological and the socio-political context of the actor Dilip Kumar. That is excellent. That is an excellent. I bow, aapko namaskar karti hoon, Jawaharji, ki aapne bahut mujhe sikhaya, mujhe kuch sikhne ko mila. After Shaheed, next one is, I think, if I'm not mistaken, it's Aan or Devdas. Now, in Devdas, you must remember, I noticed that Devdas is a failure when compared to the two women in his life. Paro is much more stronger, and Chandramukhi is, of course, strong. But in spite of that, Dilip Kumar is the greatest tragedy hero. Devdas is the greatest tragic hero in not only in cinema, but also in Bengali literature. And Sharatchandra Chattopadhyay, who wrote Devdas, he had to go from door to door for 19 years to get a publisher. Everybody was throwing him out, showing him the door. Chaliya, nahi chalega, ye bakwas hai, kya likha aapne, hero last mein mar jata hai, aur ye heroine, there are two leading ladies, and one is a prostitute, and the other one gets married to somebody else. Ye sab kya hai, bakwas. So, phir 19 saal ke baad mein, ek Bengali magazine le Devdas ko liya, लेकिन वो भी इंस्टॉलमेंट में, क्योंकि वो मैगजीन था. बाद में वो जब बुक बन के निकला, देन देयर वाज नो लुकिंग बैक फॉर शरदचंद्र फॉर देवदास. नाउ यू सी, आई हैड रिटन एन आर्टिकल ऑन देवदास, एंड देवदास आई हैव डिस्कस्ड एट ग्रेट लेंथ, बिकॉज़ आई हैव रिटन अ बुक ऑन विमल रॉय'स सिनेमा, ओनली सिनेमा, नॉट हिज लाइफ. तो वहां देवदास पे बहुत बड़ा लेख है मेरा, बहुत चैप्टर ही है ऑन लिटररी फिगर्स इन विमल रॉय'स फिल्म्स. तो तब देखा जाए तो देवदास की शूटिंग में मैं हाजिर हुई थी, जब वो आने वाले रुक जा कोई गम रस्ता रोके है, वो वाला गाना जब शूट हो रहा था, तो तब मोतीलाल बैठे थे, दिलीप कुमार थे और वैजयंतीमाला नाच रही थी. लेकिन आप यकीन नहीं करेंगे दैट दिलीप कुमार एंड वैजयंतीमाला वर नॉट टॉकिंग टू ईच अदर एट ऑल. I don't know why, whether they were had a tiff, or whether Dilip Kumar considered her to be lower than himself, or whether they were not introduced in those days. They had to be introduced in order to talk to the heroine or to the hero, because of which in Shakti, Amitabh Bachchan and Smita Patil were not talking at all because they were not properly introduced. Abhi kya hota hai mujhe pata nahi, main itne touch mein nahi hoon. So Devdas was a really, really, and there are 19 or 18 versions of Devdas in different languages. All right, and some of them are very bad and some of them are very good interpretations. For example, Dev D by Anurag Kashyap is a very good reinterpretation of Devdas. Reinterpretation, what would happen today? Would Chandramukhi leave prostitution, or whether Devdas would die? So I found it very, first I had that shock thing. I was shocked because I'm a great Sharatchandra fan also. But later I found that it's very difficult. And another Bengali director made a female version of Devdas, where calling it Devi. That was so bad, that even a very, very veteran critic like myself, who is very loyal to every cinema, I watch every film from the beginning to the end. And I also wanted to walk away, but I still saw it to the end because the director was new and I thought, kuch to achcha hone wala hai, kuch to achcha hone wala hai. कुछ अच्छा हुआ नहीं. उसके देवदास के बाद में आन का मैंने बता दिया, फिर आता है शायद मुगले आजम. नाउ आई थिंक मोस्ट ऑफ यू हैव वॉच्ड मुगले आजम. इफ यू हैव नॉट वॉच्ड, नो राइट टू बी ऑन दिस शो, बिकॉज़ व्हेन महेश भट्ट वाज आस्क्ड टू लिस्ट द बेस्ट लव सीन्स इन हिंदी सिनेमा, इन द हिस्ट्री ऑफ हिंदी सिनेमा, ही चोज मुगले आजम, 10 बेस्ट फिल्म्स, एंड इट टुक द फर्स्ट प्लेस. दैट इज Uran Khatola was a musical romance. Where are we going now? Okay, let me go ahead with Mughal Azam. Wahan diya nahi hai Shahid ke baad mein. Maine ek poster liya, and posters also you see. Yeah, Mughal Azam. Now this Mughal Azam, it's not only the love scenes with Madhubala, but it is also the other scenes where he is arguing with his father, and father was Prithviraj Kapoor, very loud, very dashing, overbearing, domineering,
But Dilip Kumar was not, did not fall under, he did not succumb to the temptation of Prithviraj's loud acting, very loud acting. Maybe KRC felt that he has to be very loud. So he was loud. But I found him to be extra, extra loud. So anyway, that was his, and that was stylized acting in those days. I'm not saying that Dilip Kumar was not stylized. He was also stylized, but he went on evolving. He did not stick. He did not stick. For example, what else is there after that? Uran Khatola, I have already explained. Mughal-e Azam, I have explained. Now, Mughal-e Azam, though he was the tragedy king and the whole thing is said to be fictitious, I went and studied historical cinema and I read that Anarkali did not even exist. All right, she's a fictional character. Now, I don't know, we don't know whether how true it is. And all that buried alive, alive was sab banaya hua hai, banavati hai. Wo mujhe to pata nahi sach ke baare mein, lekin ho sakta hai, lekin kyunki aise aurat ke saath Salim ke paas hi nahi pahunch payenge. Then which are the next films, Manmeet, please? Shakti. Shakti. Yeah. Yeah, yeah. Now I will shift to Shakti because that is the transition period. I didn't like his Saudagar and all that because they were very, what can I say? They were almost pulp fiction kind of films. All right, with Rajkumar, Saudagar had Rajkumar and two newcomers and Manisha Koirala's debut film and all that stuff. But I didn't like the film at all. So Mughal, Dilip Kumar was not really Dilip Kumar. There are also films where Dilip Kumar could not become Dilip Kumar. Then there was Shammi Kapoor in another film. I don't remember which one was that. Vidhata also I did not like. But of course, Dilip Kumar was Dilip Kumar. Nutan was Nutan. That was okay. But Shakti, my God, what a performance. You watch Shakti, not necessarily for Amitabh Bachchan, but also for Dilip Kumar. My God, what a performance. I will never forget. In whatever tribute I've written to Dilip Kumar, I have clearly mentioned this particular scene where Rakhi, he enters the morgue and picks up Rakhi's hand and says, "Haath to garam hai. Haath to garam hai." You know, that is one of the most touching scenes in the history of Indian cinema, because any grieving scene to be treated that way, of course, the compliment also goes to Ramesh Sippy. And then also, when Amitabh Bachchan comes to the home, when Rakhi's dead body is lying there, he is crying, but he does not express his tears. And he holds his father in firm grip, his father's hand in firm grip. You know, as if in solidarity, because they have been separated for such a long time. And one more scene is when Amitabh is dying, Vijay is dying. Dilip Kumar says, "Lekin main to tumse bahut pyar karta hoon." So Amitabh Bachchan says, "Phir bataya kyun nahi?" Such a touching thing. Only Ramesh Sippy could do that, this kind of scene, you know. And there is so much of tragedy in it, but no melodrama. Thanks to both Amitabh and Dilip Kumar. Dilip Kumar and Amitabh, I think they have made the best pairing in the history of Hindi cinema as father and son. I've written a few articles on father, son also. And again, I go back to Shakti. One more film is remaining. That is, can we get the poster, please? Sagina Mahato. No, it's not there. It's not there, I think. Sagina Mahato is the only Bangla double version film, Bengali and Hindi, which he acted in under the direction of Tapan Sinha. And the entire film was location shot in North Bengal, in a small forest in North Bengal, where Dilip Kumar plays a rustic leader who fights the movement against the British rule, who are very dominating and not paying them properly. So Jawaharji can include that in this also. It was during the British rule, based on a famous novel. I don't remember the name of the author right now. Very famous novel. And he plays the hero. It was a black and white film. And he speaks in a Bengali dialect. But he was very insistent that mujhe dubbing mat kijiyega. Ki main North Bengal ki hoon. Dehati hai, they are speaking in some Bengali dialect. So he picked up the Bengali dialect. He learned the dialogues by heart, which was not his... he never used to learn the dialogues. He used to read them and try to keep them in his memory because he has to marry them to his expression, emotion, body language and everything else. It's not dialogue only. For him, it was not dialogue only. So he did that and I was surprised. Now, the British tried to include him within their folk so that the revolution dies. He was a very strong, rebellious leader.
leading a whole group of unpaid Dalits. I think they are Dalits, if I remember right. And Santhals, I think they are. So they brought him and they made him wear a suit. And if you see, if you see that particular scene where he's wearing a suit and feeling so uncomfortable, so uneasy, he says, I can't carry this. This is not me. This is somebody else. Lekin wahan se wo nikal pade. Again, he joined the revolution and he was about to be hanged. When the hanged where? Hanged in a self-made court made by the villain. Anil Chatterjee was the villain. So he was about to be hanged when he was saved at the last minute by the villagers. So it didn't do very well. I don't know why. The Hindi didn't do well at all. The Bengali version did very well. And when I asked Tapan Sinha, what did you feel like working with Dilip Gaur? He said, my God. The minute I told him, we will do it in Bangla film, in my direction, he said, yeah, I was waiting for this. I will do it. And he gave exact dates in one slab, in one schedule, and finished the film. And the Tapan Sinha said, he doesn't need to be directed. I just read, told the script. He said, mujhe dialogue de dijiye. Aur tabhi to banda script hota tha. Abhi abhi kabhi kabhi script nahi hota hai. Aap logo ko pata hai ya nahi? Script hi hota nahi hai. Wahan wahan banaya jata hai dialogue. Bolte bol do kuch kuch bhi bolna hai. Now I'm talking about Bengali cinema, but I think it happens in Hindi cinema. If you see some of the Hindi films, you will understand. So I think I have finished. And I think somebody who is watching here and is a student might take up my topic of choosing at least 10 best films of Dilip Kumar and do a book. Amitabh ji, you can also try. Aap to Hindi mein likhte ho? Yes, ma'am. Zarur, yeah. Zarur. Yeah. 10 film unko lijiye. Aur tell me. Yeah, manni ki aapka, aapka hukum sir mathe. So, thank you very much, everybody. Aur mera samman aap sabko, mujhe yahan bulane ke liye, aur itne honorable guest ke saath rehne ke liye, unke paas mujhe bahut seekh mili. जवाहरमल जी के पास से बहुत बहुत सीख मिली, क्योंकि मैं भी सोशियोलॉजिकल स्टडीज बहुत करती हूँ. अभी अभी मैंने एक बुक कंप्लीट किया है ऑन वुमेन डायरेक्टर्स इन द 21st सेंचुरी. हाँ, 9 फिल्म्स बाय वुमेन डायरेक्टर्स एंड हाउ दे हैव रिप्रेजेंटेड वर्किंग वुमेन. हाँ, तो मैंने ये देखा उससे. ऑफ कोर्स दिस इज नॉट द टॉपिक. इसमें से मुझे ये मिला, सीख मिला, कि वर्किंग वुमेन जो फिल्मों में होते हैं वुमेन डायरेक्टर्स के, वो अलग ऑक्यूपेशन में होते हैं. Or not the beaten bush, except 36 Chaurangi Lane by Aparna Sen. She is a school teacher. Other than that, Rudali mein dekhiye, wo rone wali hai. Haan, jo hua karta tha, wo do film maine pehle se li, aur baaki sab abhi ke hai. Talash Walash, Razi hai, Talash hai, phir bahut saare hai. Parched hai, Lipstick Under My Burkha hai. Sab mel jol ke maine 9 film ki, lekin wo publisher ne 2 saal uske upar baitha. फिर मैंने कहा नहीं चाहिए, मैं दूसरे पब्लिशर को दे रही हूँ. तो मैंने दूसरे पब्लिशर को, आउटडेटेड हो जाएगा ना. राजी का भी 2-3 साल हो चुका है, तो और सारे कितने फिल्म आ गए हैं, हम कैसे लिखे. थैंक यू वेरी मच. नमस्कार जी. एंड आई वुड वेलकम क्वेश्चंस, कमेंट्स, व्हाट एवर एनीबॉडी माइट थिंक. और जवाहर जी, आपके जवाहरीमल जी, आपके आपके पास से मैं जाना चाहूंगी, आपको मेरा प्रेजेंटेशन अच्छा लगा या नहीं? बहुत बढ़िया है. आप आपको पढ़ता रहा हूँ मैं. अच्छा, थैंक यू सो मच. थैंक यू. थैंक यू सो मच मैम. इसी के साथ मैं एक बार अमिताभ सर को जरूर रिक्वेस्ट करूंगी कि थोड़ा सा कुछ भी आप अपने एक्सपीरियंस, अपनी लर्निंग के थ्रू थोड़ा सा हमें बताएं. अमित, मैं आपको सच बताऊं तो मुझे जवरीमल जी को और शुमा जी को सुनकर के इतना अच्छा लग रहा है. देखिए, हम तो मतलब हमारा तजुर्बा उनके मुकाबले बहुत कम है, समझ बहुत कम है. ये लोग सिनेमा को जिस तरह से स्टडी किया है सिनेमा को, वो बहुत हमारे लिए सीखने लायक है. और जो भी आपके स्टूडेंट्स हैं या जो और लोग हैं सिनेमा को जो पसंद करते हैं, ये उनके लिए एक चलती फिरती पाठशाला है, स्कूल है अपने आप में. तो मैं तो मुझे तो मजा आ रहा था, जिस तरह से पारिक साहब ने नेहरू वियन एरा को दिलीप कुमार से जोड़ करके उसको एक्सप्लेन किया, उनकी पूरी पर्सनैलिटी को. और शोमा जी ने जो फिल्मों के बारे में बताया, तो मेरे लिए तो वो बहुत, मुझे तो मन कर रहा था ये दोनों बोलते रहें, हम बस सुनते रहें. मैं दरअसल दिलीप कुमार को, मैं तो एक दर्शक के तौर पर ज़्यादा, मतलब मैं उनको पसंद करता हूँ, बहुत पसंद करता हूँ एक अभिनेता के तौर पर. और मेरा जो उनसे जुड़ाव है वो किसी फिल्म क्रिटिक या उस तरह से नहीं, मैं तो एक कॉमन दर्शक की तरह ही देखता रहा हूँ. और मेरे दिमाग में जो, मैं दिलीप कुमार को जब उनकी पर्सनैलिटी के बारे में सोचता हूँ, तो मुझे मीर तकी मीर का एक शेर याद आता है, इट्स अ वेरी फेमस कपलेट, मत सहल हमें जानो
मत सहल हमें जानो, फिरता है फलक बरसों, तब खाक के पर्दे से इंसान निकलता है। यानी ये जो बात है कि यू नो द यूनिवर्स वंडर्स फॉर मेनी इयर्स यू नो गॉड नोज हाउ मेनी इयर्स एंड देन समबडी राइजेस फ्रॉम द डस्ट यू नो एंड यू नो लीव्स काइंड ऑफ यू नो इम्प्रिंट व्हिच इज देयर टू स्टे फॉर यू नो सेंचुरीज। तो दिलीप कुमार कुछ उस तरह के इंसान, उस तरह के अदाकार हैं हिंदी सिनेमा में। आज से 100 साल बाद भी जब कभी हिंदी सिनेमा का इतिहास लिखा जाएगा तो जो बात शोमा जी ने कही थी अमिताभ बच्चन के हवाले से कि एक दिलीप कुमार से पहले का सिनेमा था, एक दिलीप कुमार के बाद का सिनेमा था, तो वो दिलीप कुमार ने अपनी एक्टिंग से, अदाकारी से वो निशान छोड़े हैं। और जो खास बात दिलीप कुमार की एक्टिंग की है मेरे हिसाब से, मैं जो दर्शक के तौर पर, क्योंकि मैं आपको बताऊं, मैंने जो दिलीप कुमार की जो पहली फिल्म देखी थी, बहुत छोटा था मैं, मुझे याद है उस जमाने में दूरदर्शन पर फिल्में दिखाई जाती थी और हम लोग एक ज्वाइंट फैमिली सेटअप में रहते थे, तो मुझे जो सबसे पहली फिल्म उनकी याद है वो थी दाग। और दाग का वो जो वो खास तौर पर वो सीन अभी तक मैं नहीं बुलाऊ, वो कि वो गाना चल रहा है ऐ मेरे दिल कहीं और चल, दिलीप कुमार लॉन्ग शॉट में आ रहे हैं, बादल आसमान में दिखाई दे रहे हैं और एक ललिता पवार लाठी के सहारे किस तरह से लुढ़कती पुढ़कती एक उतावली सी बावली सी माँ जो है वो उसको लग रहा है कि मेरा बेटा आ रहा है, शंकर उनका नाम था उस फिल्म में, और वो किस तरह से जा रही, तो वो मुझे अभी तक वो सीन याद है। उसमें मतलब दिलीप कुमार से ज्यादा उस वक्त तो ललिता पवार के एक्सप्रेशन मुझे बहुत अच्छे लगे थे और वो ललिता पवार के करियर का भी एक अलग तरह का मुकाम है। लेकिन खैर, तो वो जो उस फिल्म में दिलीप कुमार ने अल्कोहलिक का रोल किया था वो मुझे उस वक्त भी बहुत अच्छा लगा था जब कोई समझ नहीं थी सिनेमा के बारे में, कुछ मालूम नहीं था, और बाद में जैसे जैसे बड़े हुए जब फिल्में रेगुलरली देखना शुरू किया और समझना शुरू किया, उसमें दिलचस्पी पैदा हुई, तो दिलीप कुमार की एक्टिंग दरअसल जो खासियत है जो मुझे लगती है कि उन्होंने एक ट्रेजिक ब्रूडिंग लवर कह लीजिए आप उसको, एक इंट्रोवर्ट इंसान कह लीजिए, तो उसकी जो भी उसका जो भी पेन है, यानी मोहब्बत को लेकर, इश्क को लेकर के, या दुनिया को लेकर के, या अपनी वो लुटा पिटा इंसान है, जैसे अभी दाग की मैं बात कर रहा हूँ, एक अल्कोहलिक है वो मतलब दुनिया से एकदम बिल्कुल उसकी कोई इज्जत नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो वो लेकिन उसके बावजूद उसमें एक उस किरदार में एक मासूमियत है, उससे आप एक उससे आपको मोहब्बत हो जाती है, क्योंकि वो एक ऐसा किरदार है जो दिल का बुरा नहीं है। तो जो प्रेमी के तौर पर जब दिलीप कुमार आते हैं तो आप देखते हैं कि वो उसको मालूम है कि शायद जिससे मैं प्यार करता हूं वो मुझे ना मिले, और उसके बावजूद उसके प्रेम की जो गहराई है, तो आम इंसान जो जुड़ता है वो ये कि अगर प्रेम आपके जीवन में कभी घटित हुआ है, अगर आपको किसी से प्रेम कभी हुआ है तो भी, और नहीं हुआ है तो भी, दिलीप कुमार का सिनेमा शायद इकलौता सिनेमा है पूरे हिंदुस्तान में जो उसको इतनी इंटेंस तरीके से दिखाता है कि प्यार कितना जानलेवा हो सकता है। वो जो गालिब का शेर है कि मोहब्बत में नहीं है फर्क जीने और मरने का, उसी को देखकर जीते हैं जिस काफिर पर दम निकले, तो ये दिलीप कुमार कहीं ना कहीं उसको उस चीज को बहुत पोएटिकली एक्सप्रेस करते हैं, और ऐसा करते हुए वे अपने ऑडियंस को बिल्कुल एक हिप्नोटाइज कर देते हैं, वो इतना मिसमराइज कर देते हैं अपने परफॉर्मेंस से कि आदमी उसी उसी में खोया रहता है। आप देखिए जिस हम दिलीप कुमार को उनकी नेचुरल एक्टिंग के लिए या अंडर प्लेइंग टेक्निक के लिए कहते हैं, लेकिन दिलीप कुमार से पहले मोतीलाल अशोक कुमार ये काम कर रहे थे और बहुत खूबसूरती से कर रहे थे। अशोक कुमार, दिलीप कुमार जब आए फिल्मों में यानी 44 में, उस वक्त अशोक कुमार तो बहुत हिट एक्टर हो चुके थे, बहुत हिट स्टार हो चुके थे, और उनकी एक्टिंग का अपना एक अलग जलवा था। दिलीप कुमार जिंदगी भर अशोक कुमार को अशोक भैया कहते रहे क्योंकि वो मानते थे, जब बॉम्बे टॉकीज में जब वो आए तो अशोक कुमार वहां एक बहुत लीडिंग स्टार थे। तो अशोक कुमार की एक्टिंग, और आज भी मैं खुद भी मानता हूं कि अशोक कुमार हिंदी सिनेमा के वो एक ऐसे एक्टर हैं, वाहिद ऐसे एक्टर हैं जो कि एक मीडियम पिच पर खेलते हुए, मतलब आवाज से लेकर के अदाकारी से लेकर के, वो एक ऐसा इंटेलेक्चुअल ऑरा क्रिएट करते हैं अपने कैरेक्टर का कि वो आपको बहा के नहीं ले जाते हैं, लेकिन वो आपको अपने किरदार की सारी बारीकियां जो है समझाते हैं, आप उनसे इंटेलेक्चुअली रिलेट कर सकते हैं। लेकिन दिलीप कुमार के साथ जो ऑडियंस का रिश्ता है वो दिल का रिश्ता है, इंटेलेक्ट वहाँ उतना प्राइमरी नहीं है, वहाँ मोहब्बत है, वहाँ दिल है। जैसे देवदास है जब वो कहता है कि कौन कमबख्त बर्दाश्त करने के लिए पीता है, तो जिन्होंने उस वक्त देवदास देखी थी वो भी, और जिन्होंने जो आज वो देवदास देखेंगे वो भी,
वो उस किरदार से एकदम इश्क कर बैठेंगे और आपको लगेगा कि हाँ, अगर शरदचंद्र चटर्जी ने कभी देवदास जो लिखी थी, जो उसका तस्वर किया होगा, वो कैसा इंसान रहा होगा। तो उसको जितना परफेक्टली दिलीप कुमार ने दिखाया है, सोमा जी ने ठीक ही कहा, देवदास पहले बन चुकी और कई भाषाओं में बनी, केएल सहगल, प्रमथेश बरुआ, सबने देवदास का रोल प्ले किया है। लेकिन और उसके बाद दिलीप कुमार के बाद शाहरुख खान को लेकर क्या है संजय लीला भंसाली देवदास के किरदार में, लेकिन जो इंटेंसिटी देवदास के किरदार को दिलीप कुमार ने दी, यानी जो उसकी कवर्डाइस है, जो उसका गिल्ट है कि जब वो आखिर में कहता है कि क्या, अरे भाई ये रास्ता क्या कभी खत्म नहीं होगा, तो वो जो अब जो पारो के घर पहुंच रहा है, उसको जाना है, वो जो उसका पैथो, जो उसकी पीड़ा है, उसकी तकलीफ है, उसके दिल में एक गिल्ट भी है कि मैंने मेरे सामने एक महिला आई थी, वो मुझसे प्रेम करती थी, वो मेरे साथ मेरे पास आई थी, लेकिन मैंने उसको अस्वीकार कर दिया। तो उसका जो एक गिल्ट जो उसकी जिंदगी में तारीख उसके ऊपर हावी रहता है आखिर में जाकर के भी, और वो पूरा जिस तरीके से पॉजेस ले लेकर के बोलते हैं दिलीप कुमार अपने, उनके डायलॉग में भी आप देखिए तमाम फिल्मों में, तो वो एक बहुत इंटेलिजेंट यूज ऑफ साउंड है, एक इंटेलिजेंट यूज ऑफ स्पेस है जो दिलीप कुमार देखते हैं। उनकी आप वो अंदाज फिल्म देखिए, अंदाज में मेरे ख्याल में वो मेला के बाद अंदाज आई थी, और वो उनका एक उनके करियर का एक माइलस्टोन, मैं उसको माइलस्टोन मानता हूँ। और मेरे ख्याल में जो ट्रायंगुलर लव स्टोरीज का एक जो दौर था, वो महबूब खान की उस फिल्म से, मतलब वहां से एक नए ढंग से शुरू होता है कि दिलीप कुमार, राज कपूर और नरगिस की वो फिल्म है, आप उसके गाने सुनिए, वो गाना जो है जब वो मुकेश की आवाज में गाना आ रहा है कि वो पियानो पर गा रहे हैं, तू कहे अगर जीवन भर मैं गीत सुनाता जाऊं, और वो नरगिस है और वो कुकू डांस कर रही हैं, तो फिल्म का खैर महबूब खान ने भी उसमें उस समय कमाल का एक उनका उन्होंने कंसीव किया था पूरा माहौल कि वो एक वेस्टर्नाइज पूरा एक सोसाइटी को दिखा रहे थे, और उसमें जो दिलीप कुमार का जो किरदार है, खासतौर से दिलीप उसका नाम है, वो अपना प्रेम जिस तरीके से आंखों के जरिए व्यक्त करता है, तो वो जो उसकी मतलब चेहरा मुस्कुरा रहा है, आंखों में तकलीफ है, आंखों में एक दर्द है, यानी एक झिझक है, संकोच है, आंखों में कहीं एक शर्म भी है, वो जो एक चीज दिलीप कुमार वो एहसास को एक असर पैदा करते हैं, वो दिलीप कुमार के दौर का कोई दूसरा अदाकार या दिलीप कुमार के बाद के दूसरे अदाकार भी नहीं पैदा कर पाए, यहाँ तक कि अमिताभ बच्चन जो कि दिलीप कुमार के बाद बहुत अच्छे और सफल अभिनेता गिने जाते हैं भी, तो वो भी वो चीज नहीं पैदा कर पाए। अगर आप देखें अमिताभ के बहुत सारी फिल्में जिनमें उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है उसके बावजूद, और शक्ति का यहाँ पर शुमा जी ने बहुत बढ़िया जिक्र किया, जिस एक फिल्म में अमिताभ और दिलीप कुमार दोनों साथ साथ हैं, इकलौती फिल्म है, क्या शानदार केमिस्ट्री निकल के आई है। और जब मैं शक्ति को देख रहा था तो मुझे मुगले आजम में वो जो दिलीप कुमार और पृथ्वीराज कपूर का जो कन्फ्रंटेशन सीन है कि जब पृथ्वीराज कपूर दिलीप कुमार के खेमे में जाते हैं और दिलीप कुमार अपने औजार अपने हथियार ठीक कर रहे हैं और अचानक वो किसी वो जिक्र आता है नारकली का और वो तलवार निकाल लेते हैं, तो धीरे से बहुत धीरे से पृथ्वीराज कपूर कहते हैं शेखू क्या इसी दिन के लिए मांगा था, और वो वहां कह करके जो असर पैदा करते हैं कि वो झुंझलाया हुआ बेटा, मतलब वो उस वक्त जो है वो उनको लगता है कि मतलब मैं अपने बाप पर तलवार उठा दे रहा हूँ, मैं कर क्या रहा हूँ, और वो उस फ्रस्ट्रेशन में वो तलवार फेंक देते हैं। और वही सीन अगर आप देखें तो शक्ति में एक मॉडिफिकेशन के साथ आता है, दिलीप कुमार गए हुए हैं, अमिताभ बच्चन जहाँ छुपे हैं अड्डे पर, स्मगलर्स के अड्डे पर दिलीप कुमार की अगुवाई में पुलिस धावा बोलती है और सब गोलियां चल रही, अचानक दिलीप कुमार और अमिताभ बच्चन का सामना होता है, अमिताभ बच्चन पिस्तौल ताने हुए दिलीप कुमार के सामने खड़े हैं, वो एक सीन है, छोटा सा सीन है जिसमें दिलीप कुमार के सामने पिस्तौल तानते हैं और वो दिलीप कुमार कहते हैं विजय रुक क्यों गए ये भी हो जाने दो, तो वो फ्रस्ट्रेशन में आके मतलब अमिताभ को लगता है ये हो क्या रहा है, मैं हम कहाँ पहुंच गए, हमारा रिश्ता कहाँ पहुंच गया, तो वो एक सीन है जिसमें दोनों का कन्फ्रंटेशन जो है बहुत ही मतलब एक्टिंग की ऊंचाई पर पहुंच गया और वो फिर झुंझला करके पिस्तौल हाथ से फेंक देते हैं। एक और फिल्म है दिलीप कुमार की, मतलब मुगले आजम से ही मैं उसको रिलेट करता हूँ कि जब वो दिलीप कुमार के पास आते हैं पृथ्वीराज कपूर, तो जब उनको समझाना चाहते हैं तो कहते हैं शहंशाह बाप का भेस बदल कर बोल रहा है, यही सीन अगर आप याद करें, यही सीन यही चीज आपको दीवार में दिखाई देती है जब शशि कपूर और अमिताभ बच्चन उस पुल के नीचे खड़े हैं, शशि कपूर कहता है मुजरिम भाई का भेस बदल कर बोल रहा है, तो कैसे दिलीप कुमार का सिनेमा, मैं ये इसलिए सिर्फ बता रहा हूँ कि दिलीप कुमार का सिनेमा कैसे अपने समय से बाद वाली फिल्मों को किस तरह से मुतासिर करता रहा, किस तरह से इम्पैक्ट करता रहा, ये उसकी एक निशानी है। और अशोक कुमार
का मैं जिक्र कर रहा हूँ, दीदार जो उनकी फिल्म है, आप जिन्होंने वो फिल्म देखी है उन्हें याद होगा दिलीप कुमार उसमें एक ब्लाइंड सिंगर बने हैं और अशोक कुमार ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट हैं यानी आंखों के डॉक्टर हैं, और प्रेम त्रिकोण वहां पर भी है, वहां नरगिस हैं, नरगिस से दिलीप कुमार बचपन का प्यार है उनका और अशोक कुमार से जवानी में मिली है तो वो उनके साथ हैं, और अशोक कुमार इस बात को समझ जाते हैं कि ये जो गायक जिसको कविराज कहते हैं कि कविराज ये जो है इसका इससे बचपन का कुछ रिश्ता है, और एक दिन वो गुस्से में आकर उसको तमाचा मारते हैं और वो तमाचा मारने के बाद उनको गिल्ट होता है, जो गिल्ट होता है और उस गिल्ट में आके फिर अशोक कुमार उस अपने हाथ को दरवाजे के बीच में फंसा लेते हैं, घायल कर लेते हैं, तो वो जो एक सीन है वो इतना इंटेंस सीन है, वहां पर आप देखेंगे अशोक कुमार और दिलीप कुमार का जो एक एक्टिंग का मतलब कहना चाहिए जो स्कूल है वो दोनों साफ निकल कर आते हैं, और उस सीन के बारे में अशोक कुमार ने कहा था कि वो पूरी फिल्म में मेरा वही एक सीन है कि जहां मैं यूसुफ को तमाचा मारता हूं और फिर दरवाजे में हाथ फंसा देता हूं। दिलीप कुमार ने क्या कहा था, दिलीप कुमार ने क्या कहा था वो भी सुन लीजिए। दिलीप कुमार ने मैं आपको बता रहा हूँ, राही मसूद रजा का एक हिस्सा है जो उन्होंने कहीं बयान किया था कि दिलीप कुमार ने एक बार उनसे कहा कि मासूम साहब दीदार में जो है वो असली परफॉर्मेंस तो अशोक भैया का था लेकिन मुझे लगता था कि उनके उनके हिस्से में बहुत मतलब बड़े बड़े कमजोर सीन्स आए हैं, तो मैंने नौशाद साहब से कहा कि भाई आप लोगों ने इनके हिस्से में बड़े कमजोर सीन दिखे, क्या मतलब सारे इमोशनल सिचुएशन तो बड़े जो है सब हमारे हिस्से में आए हैं, नौशाद साहब वगैरह सब उसको टाल गए क्योंकि सब दोस्त लोग थे तो और एसयू सनी, तो वो उन्होंने फिर दिलीप कुमार ने जाके अशोक कुमार से कह दिया अशोक भैया हमें लगता है कि इसमें कुछ आपके साथ कुछ ज्यादती हुई है, तो अशोक कुमार दिलीप कुमार को बहुत मतलब आपस में प्रेम बहुत करते थे और उन्होंने जाके सीधे नौशाद से कहा कि भाई ये यूसुफ कह रहा है कि हमारे हिस्से में बड़े कमजोर सीना है, वो हमेशा उनको यूसुफ कहते थे, तो उस पर नौशाद ने एकदम मतलब दिलीप कुमार को आड़े हाथों लिया, कहा यार तुमने जो जो कहा वो हमने किया है अब तुम हमें क्यों फंसा रहे हो, तो फिर जो है ये इस किस्म का एक नोकझोंक इस तरह की बात है। आप ये सोचिए कि दिलीप कुमार ने कहा अपने अपने बारे में उनकी एक्टिंग के बारे में कहा कि हाथों का इस्तेमाल करना उन्होंने अशोक कुमार से सीखा, ये जो चीज थी ये उनको उनको अशोक कुमार ने सिखाया कि स्क्रीन पर कैसे अपने हाथों का इस्तेमाल करना है, एक्टिंग को एक्टिंग का एक स्टाइल उनको कैसे डेवलप करना है। मैं अशोक कुमार दिलीप कुमार का मुझे बहुत सारे किस्से मैंने पढ़े हैं अलग अलग किताबों में अलग अलग आर्टिकल्स में जिनमें मतलब ये बताया गया कि कैसे जब ये बॉम्बे टॉकीज में दिलीप कुमार आए तो दिलीप कुमार तो नए नए थे, अशोक कुमार उस समय एस्टेब्लिश हो चुके थे, देविका रानी उस वक्त वहां की होल सोल मतलब कहना चाहिए इंचार्ज थी, सर्वे सर्वा थी, तो वो अशोक कुमार सिगरेट पीने के बड़े शौकीन थे सब जानते हैं, स्क्रीन पर भी सिगरेट पीते थे उनकी एक आदत थी और ऑफ स्क्रीन भी सिगरेट पीते थे, और देविका रानी सिगरेट रखा करती थी अपने ऑफिस की ड्रॉर में जहाँ उनका कमरा था, तो एक दिन दिलीप कुमार अशोक कुमार की सिगरेट खत्म हो गई, उन्होंने दिलीप कुमार से कहा कि भाई जरा सिगरेट जरा तुम जुगाड़ करो, तो उन्होंने बताया कि भाई वहाँ रखा होगा और दिलीप कुमार जा करके ले आए, और वो सीन वो दौर था जबकि आप समझिए कि स्टूडियो में काम करते हुए एक्टर्स को चाहे आप कितने भी बड़े क्यों ना हो आपकी एक तनख्वाह थी, आपको रोज आना पड़ता था और आपकी तनख्वाह काट ली जाती थी अलग अलग तरह के इनडिसिप्लिन के मामले में, तो जब उन्होंने सिगरेट ली दिलीप कुमार ने देविका रानी के कमरे से चुपचाप, तो देविका रानी के किसी जासूस ने उनको बता दिया कि भाई ये देखिए ये तो ये दिलीप कुमार आए थे, तो दिलीप कुमार की तनख्वाह से 100 रुपए काट लिए गए तो कुछ इस तरह की ये चीजें हम दिलीप कुमार के बारे में बात कर रहे हैं, तो उनकी जो शख्सियत है आप ये देखिए कि वो इंसान पर्दे पर जितना महजब यानी जितना कल्चर्ड इंसान नजर आता है, जो उनके कुछ एक रोल्स हैं जैसे सगीना महतो की बात छोड़ दीजिए या राम और श्याम का एक किरदार है या गंगा जमुना का किरदार है, तो वो जो जब भी कभी वो एक अर्बन किरदार के रोल में आए हैं तो वो कितना उनकी जुबान कैसी है, वो किस तरह से डायलॉग बोलते हैं, उससे आप उर्दू सीख सकते हैं, दरअसल डिक्शन आपका जो है वो आप उसको समझ सकते हैं कि कैसे हमको जुबान बोलना है, कैसे जब वो किसी से कहते हैं कि दिमागी तवाजुन गुम हो गया यानी कि आपका मेंटल बैलेंस जो है वो खराब हो गया है यानी आपका दिमाग खराब हो गया है, तो वो सुनने में इतना खूबसूरत लगता है इतना मोहक लगता है कि आपका दिल करता है कि हाँ इस जुबान को इस भाषा को सुने सीखें समझें। गंगा जमुना जैसी फिल्म आप देखिए, गंगा जमुना मतलब दीवार तो गंगा जमुना का एक तरीके से कहा जाए तो रिमोडिफिकेशन है या उस पर कहीं ना कहीं उस पर अच्छे भाई और बुरे भाई का जो कन्फ्रंटेशन है वो कहीं ना कहीं दिखता है,
तो दिलीप कुमार के सिनेमा ने, अब राजेंद्र कुमार और मनोज कुमार जैसे एक्टर्स कहाँ होते अगर दिलीप कुमार ना होते, आप बताइए। राजेंद्र कुमार और मनोज कुमार दोनों दिलीप कुमार की एक्टिंग को कॉपी करते थे और उन्होंने इस बात को माना, राजेंद्र कुमार ने तो कहा कि भाई मुझे बड़ा फख्र होता है जब कोई दिलीप आके मुझसे कहता है कि आप दिलीप कुमार की नकल करते हैं, तो मैं कहता हूँ ये मेरा सौभाग्य है भाई, आप मुझे दिलीप कुमार के नकलची के तौर पर भी मानते हैं। तो आप सोचिए कौन ऐसा इंसान होगा जिसकी जिसकी नकल करने वालों की मतलब के हिस्से में भी इतनी पॉपुलैरिटी आई हो। यानी राजेंद्र कुमार खुद बहुत कामयाब एक्टर है, मनोज कुमार भी बहुत फिट एक्टर है। आप आदमी फिल्म देखिए दिलीप कुमार की, जहां मनोज कुमार और दिलीप कुमार है और दिलीप कुमार का एक रोल जो कि जिसमें ग्रे शेड्स हैं, और वो जो सीन है जहां वहीदा रहमान को लेकर के दिलीप कुमार की जो फीलिंग्स हैं और मनोज कुमार के बारे में भी वो जानते हैं, उस इमोशन को दिलीप कुमार ने जिस तरीके से एक्सप्रेस किया है वो अपने आप में अद्वितीय है। अद्वितीय मैं इसलिए कह रहा हूँ कि उस तरह की जो इंटेंसिटी, यानी वो एक बहुत ही जिसको बोलते हैं ना रेजर थिन, उस पर चलना है, वो तलवार की धार पर चलना जैसा है कि उस किरदार को आपको विलन नहीं बनाना है, लेकिन उसकी जो एक कहीं ना कहीं जो जेलसी है, जो जो काम अशोक कुमार ने भी किया है कई फिल्मों में, दीदार में भी अशोक कुमार का कुछ ऐसा रोल है, या प्रदीप कुमार और मीना कुमारी के साथ जो उनकी फिल्म है आरती, उसमें भी आप उनको देख सकते हैं उस तरह के रोल में। तो ये चीजें, ये बहुत बारीक बारीक नुआंसेस हैं जो वो लाते हैं दिलीप कुमार अपनी फिल्मों। पैगाम का जिक्र फारिक साहब ने किया था और बहुत बढ़िया, बहुत सच्ची बात कही उन्होंने, पैगाम और नया दौर की। पैगाम, आप सोचिए दिलीप कुमार कितनी मेहनत करते थे कि पैगाम में जो उनको मजदूर नेता का जो किरदार था उनका, उस तो किस तरह से कोई यूनियन लीडर बोलता है वो इसकी इसको देखने के लिए वो रेलवे मजदूरों की सभाओं में जाते थे और वहां उन्होंने एक दिन एक लीडर को बोलते हुए देखा, बहुत जोशीली तकरीर करते हुए देखा। उसके बाद उनको लगा कि हाँ यार आदमी को इतना ही कन्विक्शन के साथ बोलना चाहिए, मतलब वो भले ही वो जीते हारे या उसकी जो भी बात हो। और वो लीडर कौन था? वो लीडर थे जॉर्ज फर्नांडिस को उन्होंने देखा और जॉर्ज फर्नांडिस तकरीर कर रहे थे। जॉर्ज फर्नांडिस हम जानते हैं कि बहुत बड़े पॉलिटिशियन थे, सोशलिस्ट लीडर थे, बहुत उनका मतलब यूनियन जो मजदूर यूनियन थी उनसे उनका बहुत गहरा रिश्ता रहा। सरकार में मंत्री रहे, इमरजेंसी के बहुत बड़े हीरो रहे इमरजेंसी में, इंदिरा गांधी के खिलाफ जो पॉलिटिक्स की गई। तो वो जो वो मेहनत जिस तरीके से करते थे दिलीप कुमार, आप उनको फिल्मों में आप वो छोटे छोटे सीन्स देखिए जहाँ वो खिलाड़ी के तौर पर, यानी मशाल फिल्म में याद करता हूँ जब वो अनिल कपूर वगैरह के साथ मैदान में आते हैं और वो लोग फुटबॉल खेल रहे हैं, तो जिस तरीके से वो फुटबॉल को ड्रिबल करते हैं दिलीप कुमार, आपको लग जाता है कि ये आदमी कहीं ना कहीं इसने फुटबॉल खेली है। और यकीन कीजिए वो फुटबॉल अपनी जवानी में कॉलेज में फुटबॉल खेलते थे, खालसा कॉलेज वाले जहां बॉम्बे में थे तो वो उनको अपनी तरफ से खेलने के लिए बाकायदा इनवाइट करते थे, और मैंने कहीं पढ़ा है कि वो उनको बाकायदा उसके लिए 15-20 रुपया उस जमाने में मतलब मिला करता था मैच खेलने के लिए। वो अंजुमन इस्लाम में पढ़ते थे जहां वो और उनके छोटे भाई नासिर खान, तो वहां वो लोग हॉकी खेला करते थे, हॉकी फुटबॉल। आपको गंगा जमुना देखी, गंगा जमुना में जब वो कबड्डी का खेल रहे तो आपको लगता है कि हाँ ये आदमी जो है ये इसमें कुछ बात है कि हाँ इसको स्पोर्ट्स की भी समझ है। जब वो हॉकी खेलते हैं, जब फुटबॉल खेलते हैं, या जब गोल्फ की स्टिक कहीं पकड़ते हैं, तो लगता है कि इस आदमी का इसमें जो तासीर है कि जो भी काम ये हाथ में लेते हैं, यानी कोहिनूर में जब उनको सितार बजाना था तो उन्होंने सितार सीखा और ऐसा सीखा कि उंगलियां कट गई। तो बात यह है कि उस इंसान में एक पैशन था, एक जुनून था कि अगर मुझे 2 सेकंड का भी काम करना है तो वो ऐसा करना है कि वो परफेक्ट लगे। और ये चीज हम इंसान के तौर पर, यानी हम में से कोई भी, हम किसी भी फील्ड में काम करना चाहते हो तो ये एक पैशन जो है और एक अपने काम को ईमानदारी से करना और इतना परफेक्टली करना कि हाँ वो लगे इंसान को कि हाँ ये आदमी वही काम कर रहा है, ये आदमी जानता है उस काम को, तो वो चीज जो है वो दिलीप कुमार की अदाकारी हमको दिखाती है। वो उस दौर में कितना डूब करके काम करते थे, बिल्कुल ये एक बहुत बड़ी बात है। ये मतलब मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि ये चीजें आप सोचिए कि एक एक्टर है जिसको एक शॉट देना है। आजकल बहुत सारे लोग तो कहते हैं बच्ची कि आप क्लोज शॉट ले लीजिए या लॉन्ग शॉट ले लीजिए काम, लेकिन वो एक एक्टर था जिन्होंने कि मतलब सितार सीखने के लिए बाकायदा सितार सीखा और उससे मतलब उसके बाद उन्होंने उसको परफॉर्म किया। तो ये जो एक एक्टर की ईमानदारी है, ये उनका एक जुनून है, पैशन है। नया दौर की जो बात कही जबरीमल पारिक साहब ने, बिल्कुल बहुत अच्छी बात उन्होंने कही कि वो एक नेहरूवियन उसको रिप्रेजेंट करती है,
दरअसल क्या है ना, वो सोशलिस्ट थिंकिंग का दौर था, और जो इवन फिल्म मेकर्स, क्योंकि नया दौर तो बी आर चोपड़ा की फिल्म थी, और चोपड़ा साहब सबसे ये रोल लेके पहले दिलीप कुमार से पहले वो अशोक कुमार के पास गए थे। अशोक कुमार ने उसे कहा कि नहीं, ये यूसुफ के पास जाओ, यूसुफ इसके लिए बेहतर है। तो क्योंकि बी आर चोपड़ा की अशोक कुमार से बड़ी अच्छी ट्यूनिंग थी, अशोक कुमार के साथ ही उन्होंने अपनी सबसे पहली फिल्म बनाई थी। तो ये चीज जो थी वो कि भाई सोशलिस्ट फिल्मों का वो दौर था कि सोशलिस्ट समझ का था कि भाई अल्टीमेटली अमीर गरीब में फर्क चाहे जितना हो, लेकिन आखिर में आप देखते थे क्लाइमेक्स में आके कि भाई वो सब एक जो एक कोएग्जिस्टेंस वाला था कि आपको साथ मिलकर रहना है, वो चीज जो है वो सिनेमा दिखाता था। और दिलीप कुमार, देवानंद, राज कपूर तीनों नेहरू युग के हीरो थे, तीनों ने उस चीज को बहुत खूबसूरती से दिखाया है। दिलीप कुमार ऑफकोर्स स्टैंड आउट करते हैं क्योंकि वो जो है, जैसा मैंने कहा कि वो एक इंसानी जो एक जज्बा है प्रेम का, कि एक आग का दरिया है और डूब के जाना है, तो वो जो डूबने वाली बात है वो दिलीप कुमार के पास है, वो डूबने वाली कला दिलीप कुमार के पास है। वो आप वो खुद भी डूबते हैं किरदार के तौर पर और डुबा भी देते हैं दर्शक को। तो ये चीज जो है, ये इंटेंसिटी वो क्रिएट करते हैं, वो दिलीप कुमार की महानता है, वो किसी और एक्टर में नहीं है। लेकिन जैसा मैंने कहा, अशोक कुमार बहुत अच्छे एक्टर मैं मानता हूँ, मैं उनको बहुत अच्छा अभिनेता मानता हूँ। राज कपूर का अपना एक था, देवानंद का अपना था स्टारडम, गुरुदत्त ने एक अलग ढंग से नेहरूवियन इसको एक्सप्रेस किया, लेकिन फिर दिलीप कुमार तो फिर दिलीप कुमार ही है। बिल्कुल अमिताभ सर, थैंक यू सो मच। माफी चाहता हूँ, मैंने बहुत मेरे दो बहुत सीनियर पारिक साहब और शोमा जी की मौजूदगी में बोला है, मैं मेरे बोला है जो हम जानते ही नहीं थे, बहुत कुछ सिखाया है हमको, ऐसी कोई बात नहीं। आपका सीखना तो हमेशा होता है, सीखना तो जिंदगी भर सीखने का दौर चलता ही रहता है, ये एक दौर है जो कभी खत्म नहीं होता है। हौसला अफजाई के लिए बहुत शुक्रिया, ये आपका बड़ा अपमान। मैंने सीरियसली अमिताभ सर, पारिक सर, शोमा मैम, इस सेशन से इतना कुछ हमने सीखा जाना, मुझे लगता है कि आज डिनर टेबल के लिए मेरे पास आज अपनी फैमिली के साथ डिस्कस करने के लिए बहुत ऐसे इतनी हिडन चीजें हैं जो पहले पता ही नहीं थी, शायद कभी हम इन सब चीजों को ध्यान से पढ़ते भी नहीं है, सुनते भी नहीं है। और मुझे लगता है कि हमारे जो ये यंग जनरेशन है, जो हमारे स्टूडेंट्स इस टाइम हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके लिए ये एक बहुत ही न्यू कॉन्सेप्ट है सिनेमा को इस तरीके से समझने का, क्योंकि वो आज के दौर पे वो पॉपुलर सिनेमा के साथ जुड़े हुए हैं, कमर्शियल जो हमारा मेन स्ट्रीम सिनेमा है उसके साथ जुड़े हुए हैं, देन उसके उनके पास एक OTT प्लेटफॉर्म, एक नया डिजिटल प्लेटफॉर्म है जहां पर इतना सारा कॉन्टेंट अवेलेबल है, बट स्टिल मुझे लगता है कि चॉइस करते हुए या फिर इन सब चीजों को एनालिसिस करते हुए, ऑब्जर्व करते हुए, वो इन सब बारीक बारीक चीजों को ध्यान में रख नहीं पाते। अगर मैं अपना एक्सपीरियंस दिलीप कुमार जी के साथ शेयर करूं कि मैंने उनकी, जब मैं छोटी थी मैंने उनकी सबसे पहले मूवी देखी थी राम और श्याम, और मेरे लिए वो बहुत ही फैसिनेटिंग कॉन्सेप्ट था कि वो एक ही फेस के लोग कैसे काम कर रहे हैं, तो और एक कॉमेडी मूवी, हंसी भी आ रही थी उनके उस सारे कॉन्सेप्ट को लेकर। देन उसके बाद जब मैंने संजय लीला भंसाली की देवदास देखी शाहरुख खान के साथ, क्योंकि तब मैं स्कूल में थी, तो उस टाइम पर शाहरुख खान का ऑरा था, एक क्लाउड था कि यंग जनरेशन के लिए वो एक बहुत ही स्टार था, तो शाहरुख खान का जब मैंने इंटरव्यू सुना तो शाहरुख खान ने खुद अपने इंटरव्यू में ये चीज बोली थी कि देवदास को परफॉर्म करने के लिए, संजय लीला भंसाली की देवदास को परफॉर्म करने के लिए उन्होंने दिलीप जी की देवदास को कम से कम 30 से 35 बार देखा कि वो उस किरदार में ढल सके। सो ये दिलीप कुमार जी का ऑरा था मेथड एक्टिंग को लेकर, जो वो करते थे, जिस तरीके से मैंने पारिक सर का एक लेक्चर सुना था जहां पर पारिक सर ने पारसी थिएटर और मेथड एक्टिंग के कंपैरिजन की बात की थी, एंड दैट वाज मार्वेलस सर, सीरियसली मैंने उस लेक्चर से बहुत कुछ सीखा था जब मैंने आपको वो लेक्चर सुना। सो दिस इज हाउ वी एक्चुअली हैड दिस पैनल डिस्कशन अबाउट दिलीप कुमार जी। टाइम की कमी होने की वजह से हमें ये सेशन थोड़ा भी कंक्लूजन की तरफ लेकर जाना पड़ेगा, बट आई एम श्योर, और मैं अपने हेड और डीन से रिक्वेस्ट करती हूँ कि डेफिनेटली हम दोबारा से ऐसे लेजेंड और माइलस्टोन के लिए एक ऐसा डिस्कशन सेशन रखें, और अगर हमें कोरोना अलाउ करे आने वाले टाइम पर, तो हम इस सेशन को फेस टू फेस सेशन में अलाउ करें। मनमीत, मैं भी यही सोच रही हूँ, इतना सुनने के बाद मुझे लग रहा है कि सबको एक बार फेस टू फेस बुलाना पड़ेगा, और डिस्कशन हमें बहुत लंबा चौड़ा डिस्कशन, क्योंकि बिल्कुल बुलाना ही होगा। मैं कुछ एक बस छोटा सा जी सर बताना चाहूंगा। नहीं, 1922 में दिलीप कुमार पैदा हुए थे, अगला साल यानी 2022 उनका सेंटेनरी ईयर होगा,
तो अगर आप चाहें, अगर आप, जो कि हम लोग सब लोग सिनेमा को लेकर के बहुत पैशनेट हैं और हम यहाँ बहुत, हमें तो बहुत अच्छा लगा, मैं जैसे बार बार कह रहा हूँ कि शोमा जी और जबरीमल पारेख साहब को सुन करके हमें सीखने को मिलता है, उनकी उनकी वजह से एक नई इंसाइट और नई सेंसिबिलिटी डेवलप होती है। तो दिलीप कुमार को हम अगले साल जब चाहें, उनकी सालगिरह तो खैर दिसंबर में आती है, लेकिन ये कि हम साल में कभी भी याद कर सकते हैं। बिल्कुल सर, 2022 आने में बस कुछ ही दिन बाकी हैं, हम उनका कभी भी कर लेंगे और जितनी जल्दी होगा उतनी ही जल्दी करेंगे। बिल्कुल जरूर जी। मैं टीना से रिक्वेस्ट करूंगी टू प्लीज प्रोसीड द सेशन टुवर्ड्स द कंक्लूजन। थैंक यू मैम। Now, I request Professor Dr. Susmita Bala, Head DME School and Chief Associate Festival Director, to please share her thoughts. Thank you, Tina. Actually, itna acha session hua, amazing session. This was an extraordinary opportunity to understand cinema in a better way. Hum logo ne jitna samjha, Dilip Kumar ko is session mein, अभी भी मुझे लग रहा है कि हमने पूरी तरह से नहीं समझ पाया है। बहुत कुछ समझने के लिए है, बहुत कुछ सीखने के लिए है, और जिस तरह का एक्सपीरियंस आप लोगों ने शेयर किया अद्भुत है। मुझे लग रहा है कि जबरीमल जी खुद माइलस्टोन है इस क्षेत्र में, जिन्होंने नेहरू युग की बात की और उसमें किस तरह से उन बारीकियों को स्पर्श करने की कोशिश की कि हम लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट था ये सब सुनना और उसको समझना, जो शायद अभी भी हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। सोमा जी ने इतनी बुक्स लिखी जिनकी बात की, तो हम लोगों को भी अगर ये पढ़ने का मौका मिलेगा और हम ट्राई करेंगे कि हम बुक्स आपकी जो नई आने वाली बुक्स हैं उनको देखें पढ़ें, तो बहुत ही अच्छा रहेगा। और दिलीप जी की इतनी सारी बातें हुई, मैं ये कहना चाहूंगी कि वो एक अच्छे अदाकार थे, डाउन टू अर्थ पर्सन थे, और उनको उनकी एक्टिंग को बयान करना एक्चुअली बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि जितनी फिल्में हुई उसमें उन्होंने अलग अलग तरीके के रोल अदा किए। अगर हम देवदास की बात करें, मुगले आजम की बात करें, या जो भी फिल्में, और आज भी अगर देवदास और मुगले आजम जैसी फिल्में आप देखते हैं तो आप फिर से उन्हीं चीजों को सोचते हैं और उसमें फिर से आपको नया कुछ देखने को सीखने को मिल जाता है। और जो सीक्वल बन रहे हैं या जो भी है, सीक्वल बनेंगे भी और देखेंगे भी, लेकिन आप पुरानी फिल्म को जरूर रिकॉल करेंगे और उनको याद करेंगे कि हाँ, दिलीप जी ने ऐसा रोल किया था, तो उनका ऑरा, जिसकी हम लोग अभी बात कर रहे थे, वाकई में उनका ऑरा बहुत अद्भुत था। सौदागर में उन्होंने जिस तरह का डिफरेंट रोल किया था, मुझे याद है मैंने बहुत सारी उनकी फिल्में देखी हैं, तो उनमें अलग अलग रोल जो थे वो अब मेमोरी में आ रहे हैं। सारे ऑब्वियसली नहीं आ सकते, लेकिन बहुत सारे रोल उनके आ रहे हैं, क्योंकि वो उनको समझना वाकई में इंडियन सोसाइटी को समझने की तरह है, डीप अंडरस्टैंडिंग ऑफ इंडियन सोसाइटी। और क्या बोलूं, इतनी सारी बातें सबकी सुनी हैं और मुझे भी लग रहा है कि ये सेशन चलता रहना चाहिए, लेकिन टाइम तो जो है वो परमिट नहीं कर रहा है। और ये सेशन वाकई में हम सभी के लिए बहुत विलक्षण सेशन है, और जैसा कि पैनलिस्ट ने सबने बताया, उनको बहुत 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 थैंक यू। और अगली बार, जैसे अमिताभ जी ने भी बोला और मुझे खुद भी ये फील हो रहा है, इसीलिए मैंने कहा कि हम ये सेशन ऑफलाइन करने की कोशिश करेंगे कि जब भी जितनी जल्दी हो सकता है ये सेशन हम करेंगे। और 2022 आपने बोला तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि हम निकट हैं 2022 के, तो बिल्कुल ये सेशन करेंगे। और सबका बहुत बहुत धन्यवाद सबको यहाँ शामिल होने के लिए। सो थैंक यू सर, थैंक यू मैम, एवरीवन, थैंक यू एवरीवन, थैंक यू, थैक यू, इट वॉज अ प्लेजर, इट वॉज एन ऑनर, प्लेजर, प्लेजर। आई वुड लाइक टू थैंक आवर पैनलिस्ट प्रोफेसर जबरी पारेख, जबरीमल पारेख, डॉक्टर शोमा एच चटर्जी, Mr. Amitabh Srivastav, Ms. Uditare Nair for this amazing session. I would like to extend my immense gratitude to the management of DME. Without the support of Mr. Aman Sahani, Vice Chairman DME, Honorable Justice Bhavar Singh, Director General DME, Dr. Ravi Kant Swami, Director DME, we would not have been able to come this far. I also thank them for giving us wonderful opportunity and the resources to execute the same. I am thankful to Dr. Amrit Saxena, Dean DME School, Festival Director SIFI,
डॉक्टर विक्रांत किशोर फेस्टिवल डायरेक्टर एंड द सुस्मिता बाला हेड डीएमई मीडिया स्कूल एंड द फेस्टिवल एसोसिएट डायरेक्टर फॉर देयर कॉन्स्टेंट गाइडेंस एंड एनकरेजमेंट एट एवरी स्टेप. I thank our partner, the student body of DME Media School, SPARK, that is Students with Positive Attitude and Resonating Communication. A special note of thanks to Ms. Manmeet Kaur, Ms. Shruti V.S., Ms. Mudita Raj, Dr. Manasvi Maheshwari, Dr. T. Nambora for their efforts, constant support and cooperation. Dr. Krishna Pandey, Mr. Pramod Pandey and Mr. Mohammad Kamil for media coverage. Mr. Sachin Nair, Mr. Sumantra Das, Mr. Yogesh Sharma, Mr. Vishal Sahai for technical production and digital productions team. Mr. Anmol Mehta for designing. Mr. Abhishek Yadav for IT support. I would also like to thank the student team of SIFI who worked tirelessly facing all the challenges and obstacles of pandemic making this festival happen. I must thank all the participants who submitted their creative pieces. Thank you, our attendees, to join this session. Also, I request everyone present in the session to please fill the feedback form. The link is in the chat box. The next session of the day is the workshop on acting from theater to film by Mr. Kanwar Deepak Gulati. He is a theater and film practitioner, writer and actor and director. We look forward to see you at the next session at 2:30 p.m. Please stay connected.